काफ़ी दिनों से हम सोच रहे थे सफाई भी कर दें और चेक कर लें कि बच्चे तो नहीं दिए खुद ये इनका घर है, ये इसकी सफाई भी करते हैं आज। और बच्चे और निकले हैं, बच्चे छोटे छोटे बच्चे हैं। छोड़ दो इसको, छोड़ दो इसको, छोड़ दो। ये एक तो ये है छोटा सा, और मेरे ख्याल से एक वो चला गया दूसरे घर। बाकी भी देखते हैं। यहाँ पे एक और पड़ा हुआ बच्चा, शायद ये मर तो नहीं गया, नहीं, देख लेते हैं इसको।